होस्ट संजय पाठक। और दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक न्यू ट्रैवल वेबसाइट लेकर आया हूं जिसका नाम है कायाक। जैसे कि ये स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे, कायाक फ्लाइट्स एंड होटल्स एंड कार्स kayak.com। ये ऑलरेडी मैंने इंस्टॉल करके रखा है दोस्तों, इसलिए मैं डायरेक्टली यहाँ से ओपन करूँगा। तो इसमें दोस्तों आज हम जानने वाले हैं कि कैसे हम फ़्लाइट की बुकिंग कर सकते हैं। एक ही वेबसाइट में हमें मल्टीपल एयरलाइंस की टिकट्स जो भी कम से एक मिनिमम से मैक्सिमम और लग्जरी फ़्लाइट से लेकर फर्स्ट क्लास सारी शो करेगा। होटल्स भी यहाँ ये शो करता है। इंटरनेशनल कंपनी है दोस्तों, इंडिया की नहीं है ये वेबसाइट, फॉरेन कंपनी है, बट इंडिया में भी ये लॉन्च हो गई है और सर्विसेज दे रही है। काफ़ी एक ट्रस्टेड वेबसाइट है और इंडिया में काफ़ी लोगों द्वारा मतलब बुकिंग की जा रही है इस वेबसाइट से। तो मैं सोचा कि आपको इसके बारे में भी आज बताता हूँ। तो दोस्तों सिर्फ इतना है आपसे कि ये वीडियो भी हमारा ट्रैवल से रिलेटेड है। तो अगर आप हमारे वीडियो पे नए हैं तो चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक प्रमोट कीजिए, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा जो भी नए ट्रैवल वीडियो ला रहे हैं वो आप लोगों तक और आपके दोस्तों तक पहुंच सकें। तो दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो वीडियो शुरू करने के लिए मैं बस अभी ये ऑलरेडी इंस्टॉल तो कर लिया है मोबाइल ऐप्स, अब मैं ओपन करता हूँ। तो ये एक एप्लीकेशन इनका शुरू हो गया है। कुछ इस तरह से इनका ये डैशबोर्ड दिखता है जो कि बहुत ही क्लीन और एक क्या बोलेंगे हम लोग उसको सुंदर सिंपल दिखता है। तो यहाँ पर ये होटल्स है, ये फ्लाइट्स है और यहाँ पे ये ऑप्शन है तीसरा कार। अब दोस्तों यहाँ पे ये आ गया अकाउंट डिटेल। अगर आप लॉगिन करना चाहते हैं तो आप यहाँ से साइन इन कर सकते हैं और अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ साइन इन विथ गूगल कर लेता हूँ, तो मैं गूगल से कनेक्ट कर रहा हूँ। अब यहाँ पे मेरे अकाउंट शो कर रहे हैं दोस्तों। तो मैंने ये द 9 माइंड्स को लिंक कर दिया, मैंने परमिशन ग्रांटेड कर दिया। उसके बाद में आगे ये अभी मेरा अकाउंट सर्च कर रहा है, मैंने ये क्लोज किया। ओके, ये हुआ क्यों नहीं लॉगिन, फिर से एक बार लॉगिन करता हूँ। द 9 माइंड्स, साइन इन विद गूगल, लिंक अकाउंट, ओके, नो लिंक अकाउंट, कैंसिल विथ। मैं दूसरे अकाउंट से ये करता हूँ दोस्तों लिंक, शायद उस अकाउंट से हो नहीं रहा है, फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ। ओके, सर्च कर रहा है और ये लिंक हो गया दोस्तों। यहाँ देखिए ऊपर मेरा नाम आ गया और संजय पाठक, और ये मेरा अकाउंट लॉगिन हो गया दोस्तों। तो मैं अगर फ़्लाइट सर्च करता हूँ कि जैसे कि समझ के चलिए कि मैं अगर दिल्ली में रह रहा हूँ और मुझे ये दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट से मुझे नागपुर अगर जाना है, नागपुर जो महाराष्ट्र में आता है, तो नागपुर के लिए अगर मैं फ़्लाइट देखता हूँ तो सोनेगांव नागपुर। डेट यहाँ पे मैं ट्रैवल डेट मेरा सिलेक्ट कर लेता हूँ 9 तारीख। और यहाँ पे ट्रैवलर के लिए आपको जो भी चाहिए, इकोनॉमी चाहिए, प्रीमियम चाहिए, बिजनेस क्लास, फर्स्ट क्लास, मैं इकोनॉमी सर्च कर रहा हूँ दोस्तों अभी फ़िलहाल। और मैंने ये सर्च बटन पे प्रेस किया। इन्होंने इंटरफेस इतना अच्छा और इतना सिंपल सुंदर बनाया है ना कि सही में इन लोगों को सलूट है, ये ऐप्स डिज़ाइनर को। ये अभी सर्च कर रहा है, रिज़ल्ट सर्च करने में थोड़ा सा टाइम लगता है दोस्तों। तो ये देखिए यहाँ पे इसने फ़िल्टर करके हमें ये सब बता दिया। एक चीपेस्ट फ़्लाइट्स अभी 13,311 रुपये है दोस्तों, और रिकमेंडेड में ये रिकमेंड कर रहा है इन साइट्स को, और शॉर्ट में ये फ़िल्टर्स दिया हुआ है। तो दोस्तों एक्चुअली मैं सर्च कर रहा हूँ 9 मई को। तो ये जो मंथ होता है ना मई का, ये ज़्यादातर छुट्टियों का दिन होता है और शादियों का भी होता है, सीज़न का होता है, तो ज़्यादातर ट्रैवलिंग होती है लोगों का कंटिन्यू। तो इसलिए फ़्लाइट्स के भी फेयर बढ़े हुए रहते हैं। नहीं तो अप्रॉक्सीमेटली 3,000-4,000 रुपये में आप ट्रैवल कर सकते हैं मुंबई से पुणे, पुणे से बेंगलोर, मुंबई से बेंगलोर। तो सस्ता फ़्लाइट्स मिल जाता है। अब यहाँ पे आपको नंबर्स ऑफ फ़्लाइट्स दिखा रही हैं, जेट एयरवेज़, इंडियन एयरवेज़, इंडिगो। तो आप जो भी बुक करना चाहें आप यहाँ से एक बार सर्च कर सकते हैं दोस्तों। आपको जो भी फ़्लाइट्स चाहिए वो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। अब दूसरी हम लोग एक मुंबई से हम लोग एक सर्च करके देखते हैं फ़्लाइट।
ये मुंबई छत्रपति से हम लोग देखते हैं सिंगापुर के लिए। सेम 9 तारीख को ही वन ट्रैवलर। ओहो, ये भी काफ़ी सारा ये आ गया है। ये देखिए यहाँ पे श्रीलंकन एयरलाइंस आ गया है। तो दोस्तों आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं और बुक कर सकते हैं। जैसे कि अगर मुझे ये 30,000 में मैं ये बुक करता हूँ सिंगापुर के लिए, तो ये देखिए दोस्तों, अब ये क्या बोल रहा है, cheapticket.in में 30,913 रुपये का है। ईजीगो वन में 31,631 रुपये है और गो टू गेट में 34,999। तो ये आपको मल्टीपल ऑप्शन शो करेगा कि ये वेबसाइट्स आपको, और इन वेबसाइट्स पे आपको इतने रुपए में ये टिकट अवेलेबल हो जाएगा। जैसे कि अगर मैं गो टू गेट पर जाता हूँ तो ये रीडायरेक्ट होगा उस वेबसाइट पर और मुझे वहाँ से टिकट मैं बुक कर पाऊँगा दोस्तों। तो जैसे कि ये सर्च हो रहा है अभी, ये एक ट्रैवल वेबसाइट है दोस्तों जिनसे शायद इनका टाई अप हुआ होगा और यहाँ से मैंने बुक किया। यहाँ पे मैंने बेसिक सर्विस चार्जेस वगैरह मिला के मुझे ये 34,999 हो रहा है और मैंने कंटिन्यू किया। यहाँ पर मैंने कंटिन्यू किया तो मैं यहाँ से ये टिकट बुक कर पाऊँगा दोस्तों। आगे जाके बस आपको पेमेंट करना है और यहाँ से आप टिकट बुक कर पाएंगे। इसमें दोस्तों एक मल्टीपल ऑप्शंस शो कर रहा है, अगर आप ध्यान देंगे। कैंसिलेशन प्रोटेक्शन, मतलब अगर यहाँ पे कुछ है स्ट्रिक्टली एक्सीडेंट द वुड बी यू आर हेल्दी। ओके, यहाँ पे इंश्योरेंस के लिए भी दिखा रहा है, अगर आप इंश्योरेंस सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में टेक्स्ट मैसेज दिखा रहा है, मोबाइल ट्रैवल, काफ़ी सारी बैगेज सर्विस है, और अगर आपका बैग वगैरह गुम हो जाता है तो भी उसके लिए कुछ इंश्योरेंसेस हैं इनके पास में। तो ये इस टाइप से दोस्तों मोबाइल ऐप्स हैं जहाँ से आप बुक कर सकते हैं। ये इस टाइप से दोस्तों मोबाइल ऐप्स है। वहीं आप होटल्स बुक करना है अगर आपको फॉरेन में कहीं या इंडिया में, तो आप वहाँ भी बुक कर सकते हैं। जैसे मैं अगर सिंगापुर सर्च करता हूँ, मैंने 9 से 10 में किया, तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको होटल्स भी दिखा दिया। तो आप फॉरेन में अगर कहीं जा रहे हैं, आपका कहीं ट्रैवलिंग का प्रोग्राम बन रहा है, प्लान बन रहा है फॉरेन में, तो ये वेबसाइट आपके लिए बहुत ही अच्छी है दोस्तों, जहाँ से आप होटल्स बुक कर सकते हैं फॉरेन में किसी भी कंट्रीज़ में। उसी के साथ में फ़्लाइट बुक कर सकते हैं, साथ ही साथ आप कैब भी बुक कर सकते हैं, कार भी बुक कर सकते हैं। तो आप यूज़ कीजिए दोस्तों, ये एप्लीकेशन बहुत ही बेस्ट है। अगर आप नहीं भी जा रहे हैं, प्लान बन रहा है आपका, प्लान बनाने वाले हैं, तो एक बार ये वेबसाइट विज़िट ज़रूर कीजिए, एक बार सर्च ज़रूर कीजिए। थैंक यू दोस्तों। आगे और वीडियो को आप सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों। थैंक यू।